तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज हमारे पास ये RS 200 आई थी। इसके अंदर हेड से बहुत ज्यादा आवाज आ रही थी, तो इसके अंदर आपको पहले तो दिखा देते हैं हुआ क्या था। जो इसकी कैम शाफ्ट है दोस्तों, कैम शाफ्ट का बेरिंग बिल्कुल टूट गया है, और जहाँ पर इसके रोकर चलते हैं यहाँ से बिल्कुल कट चुकी थी ये कैम। और दूसरा, इसके टाइमिंग चेन भी चेंज कर दी है हमने। और जो दोस्तों इसकी हेड की पैकिंग है, ये जरूर चेंज करें कभी भी आप अगर हेड खोलो तो, क्योंकि हेड की पैकिंग से अगर कूलेंट और ऑयल मिक्स हो गया तो काफी दिक्कत हो सकती है। साउंड चेक करो भाइयों, इसका साउंड कैसा है।